नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं एक मरतबा फिर हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज का मेरा मौज़ू है अनार के फ़ायदे। मुंह और दांतों की बीमारियों के लिए जिसमें नार का इस्तेमाल होता है वो मैं आज आपको थोड़ी सी मालूमात फराहम करूंगा। आप इस्तेमाल करें और उससे फ़ायदे हासिल करें। अगर किसी के मुंह में छाले हो जाए, किसी वजह से हो जाए, तो खट्टे अनार के रस से कुलियां करें। यानी कि आप खट्टे अनार का जूस ले लें और उससे कुलियां करें, जैसे कि वुजू में की जाती हैं। पानी मुंह में डालकर आप कुली की तरह उसको इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह ताला उसके छाले ख़त्म हो जाएंगे। चंद बार के इस्तेमाल से इंशाअल्लाह मुकम्मल फ़ायदा हो जाएगा। ये अमल 2-3 दिन तक वक्फों से जारी रखें। सिर्फ 2-3 दिन काफ़ी है। उसके बाद नाज़रीन, अगर मसूड़ों में खून आता हो तो उसके लिए ये है कि मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर बाद अफराद के दांतों से खून निकलना शुरू हो जाता है। उसकी असल वजह दांतों की कमजोरी है। अनार उसके लिए भी बहुत ही मुफीद है। खट्टे अनारों को छिलकों समेत पानी में डालकर आग पर गर्म करें और उस पानी से कुलियां करें तो ना सिर्फ मसूड़ों से खून आना बंद हो जाता है बल्कि मजबूत भी हो जाते हैं। और अगला जो नुस्खा है, अनार के फूलों को खुश्क कर लें और उसके बाद उसका पाउडर बना लें, सफूफ बना लें और बतौर मंजन इस्तेमाल करें। मसूड़ों पर मलें, बहुत ही मुफीद है। और इसके अलावा अनार के दरख्त के छिलके को पानी में जोश देकर मसूड़ों पर मलना भी फायदा मंद है। नाज़रीन, ये थे मसूड़ों के लिए 3 नुस्खा जात। आप बतौर मंजन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दांतों की सफाई भी होगी और मसूड़े मजबूत भी होंगे। अगर दांत हिलते हों, हिलना शुरू हो जाए, उसके लिए है कि अनार के फूलों को खुश्क करके सफूफ बनाएं। अनार के फूल ले लें, उसको खुश्क कर लें और उसका सफूफ बना लें, पाउडर बना लें और बतौर मंजन इस्तेमाल करें तो हिलते हुए दांत भी मजबूत हो जाएंगे। नाज़रीन, ये थे दांतों और मुंह की बीमारियों के लिए चंद नुस्खा जात। आप इसको इस्तेमाल करें और फायदे हासिल करें और मुझे दुआ में जरूर याद रखें। और आइंदा वीडियो तक के लिए इजाजत दें। खुदा हाफिज। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।